दूसरी तरफ मोबाइल दूसरी तरफ। ये हमारा टर्बो है, ये हिनो 3 टन पिकअप वाला है। तो इसका टर्बो है, इसमें टर्बो में पूरा लीक हो गया, ऑयल लीक हो गया इसमें। अभी इसको टर्बो को ट्रैक्टिव भी करेंगे हम लोग। और इसका जो सलांसर का और टर्बो का गैसकेट है ये भी लीक हो गया। इसकी वजह से बहुत साउंड होता है गाड़ी में। तो गाड़ी जब चलाते हैं रोड पे तो साउंड बहुत आता है। इसके लिए आज ये गैसकेट भी चेंज करेंगे इधर। तो ये ऑयल इधर पूरा लीक है, उसकी वजह से इसको हम लोग डायरेक्ट करेंगे। जो टर्बो का जो कनेक्शन है वो उसका कट करेंगे और इसको सीधा डायरेक्ट करेंगे, बाईपास करेंगे। और ये सिस्टम आज पूरा क्लियर करेंगे हम लोग। ये हमारा वाटर पाइप का है, जो हमारा जो इधर जाता है टर्बो को जाता है पाइप, इसको पहले निकालेंगे। ये आज पूरा हम लोग डायरेक्ट सिस्टम कर देंगे, इसका टर्बो का कनेक्शन चेंज कर देंगे, ख़त्म कर देंगे। क्योंकि हमारे पास टर्बो नहीं है दूसरा, तो ये टर्बो हमारे पास नहीं है तो गाड़ी का पिकअप भी नहीं है, तो अभी हमें नहीं मिल रहा टर्बो, तो हम इसलिए इसको डायरेक्ट करेंगे। तो दूर ले फोटो भी आगे जा उधर चला जाए, फोटो भी मांगता है। ये इनटेक वाला उस पाइप है जो हमारा सीधा डायरेक्ट से फिल्टर से आता है, जो टर्बो को जाता है। ये भी ओपन करना पड़ेगा साथ में। आज मसला भी चेक करेंगे इसका, बराबर मसला क्या है, क्यों टर्बो काम नहीं करता साथ में। ये टर्बो हमारा ना अंदर से जो इसका फैन होता है, पंखा होता है, वो अंदर से ना वो डैमेज हो गया है। वो पूरा सिस्टम इसका टर्बो का ना अंदर से ख़राब हो गया है। वो साउंड बहुत करता है जब गाड़ी हम रनिंग करता है, एक्सीलरेट देता है, उसकी वजह से बहुत साउंड करता है। इसलिए आज हम लोग इसको सीधा डायरेक्ट करेंगे और इसका टर्बो का कनेक्शन कट करेंगे। टर्बो हमारे पास अभी नया नहीं है, तो इसलिए हम लोग इसको सीधा डायरेक्ट करके और अभी चलाएंगे। इधर स्पैनर नहीं कुछ जाता हमारा, तो इसके लिए हम लोग अभी हमारे पास ये बॉक्स है, एडजस्टेबल है, तो इसके साथ हम इसको टाइट कर सकते हैं। नहीं तो स्पैनर का हाफ रिंग के साथ टाइट करेंगे तो थोड़ा मुश्किल होता है, तो इसलिए हम ये बॉक्स के साथ अभी इसको टाइट करेंगे। ये अभी नीचे बोल्ट ओपन किया हम लोग, अभी ऊपर वाला ओपन करेंगे। इसके बाद इधर सलेंसर का बोल्ट ओपन करेंगे, तो उसके बाद क्लियर है हमारा। उसके बाद इसको बाहर निकालेंगे, बाहर निकाल के चेक करेंगे क्या मुश्किल है, तो ये साउंड क्यों करता है। ओके, अभी हम नीचे एग्जॉस्ट का पाइप ओपन किया है। एक मिनट, एग्जॉस्ट का जो पाइप ओपन किया हुआ नीचे से टर्बो असेंबली पूरा हम बाहर निकालेंगे अभी। ये अभी हम लोग टर्बो ओपन किया हुआ है, ओपन करके जो चेक किया तो ये जो हमारा अंदर जो टर्बाइन होता है वो नहीं है। तो जो पहले किसी ने ट्राइड किया हुआ सिस्टम इसका, तो इसको ट्राइड करने के लिए क्या करना पड़ता है, ये जो होजिंग का इनटेक का होजिंग, इसको बोल्ट 8 नंबर है जो ओपन करने का, ओपन करके जो होजिंग बाहर निकालने का, बाहर निकाल के इसके अंदर जो टर्बाइन है, जो पंखा है, उसको कट करने का, डायरेक्ट करने का। कैसे डायरेक्ट करेंगे, तो जो हमारा जितना ऑयल वाला पाइप रहता है, पानी वाला पाइप रहता है, इसका कनेक्शन क्लोज करेंगे, बंद करेंगे, तो ऐसे हमारा जो टर्बो है ये डायरेक्ट हो जाता है। सही है। अभी इसका प्रॉब्लम ये था कि जो हमारा जो गैसकेट है जो एग्जॉस्ट की तरफ जाता है, ये भी गैसकेट हमारा लूज नहीं था बीच में, इसलिए इधर से साउंड करता था। और दूसरा इसका ये एग्जॉस्ट की तरफ है, इंजन की तरफ होता है साइड, ये इधर से भी फुल आप देख सकते हैं कि साउंड आवाज़ इसका था, वो गैस पूरा लीक होता था, इसलिए इधर से पूरा साउंड आता था। तो चेक किया, साउंड इधर से पूरा आता है। जो गैस कट भी नया मांगता है,
तो ये दोनों गैसकेट नया मांगता है, इसलिए अभी हम लोग ऑर्डर किया हुआ गैसकेट। तो गैसकेट फिर बाद में आएगा तो उसके बाद हम इसका काम ख़त्म करेंगे। ये इधर से दोस्त लीक था, गैसकेट लीक था इसका टर्बो का, तो साउंड बहुत आता था, इसलिए हम लोग आज नया गैसकेट डाला हुआ है, इसको फिट करेंगे। बस ऐसे रख के बस 4 बोल्ट है, इसको टाइट करने का बस। नीचे वाला डालना थोड़ा बोल्ट मुश्किल होता है, इसको इधर से हाथ डाल के तो वीडियो दूर रख, ऐसे मलबू नहीं पड़ेगा, वीडियो दूर ही रख, ऐसे नीचे से हाथ डाल के इसका नट लगाने का। बस ऐसे बोल्ट लग जाता है तो इसको बाद में टाइट करने का। तो ये हमारा जो एग्जॉस्ट का पाइप है, इधर दिखाओ, इधर हमारा जो गैस का पाइप है, ये बस फिट करने के बाद में उसके बाद इसका 3 बोल्ट नट है, तो 3 नट लगाने के बाद ये ऊपर से भी टाइट हो जाता है, नीचे से भी टाइट हो जाता है। ये टर्बो हमारा ये पहले डायरेक्ट हुआ था, इसका गैस कटर लीक था, वो चेक किया, साउंड आता था, तो वो हम लोग गैस कटर इसका नया डाला हुआ है, तो अभी चेक करेगा बाद में किधर से क्या। हमारा टर्बो पूरा फुल रेडी है, नीचे का बोल्ट और एग्जॉस्ट वाला पाइप का बोल्ट वो सब हम लोग फिक्स किया। अभी ये जो वाटर पाइप का पाइप आता है इसको टर्बो को, वो अभी फिट करेंगे। तो इसको फिट करने के लिए सिंपल ये थोड़ा गैसकेट ट्यूब मांगता है, वो लगेगा, ऐसे अंदर घुसा के थोड़ा इसको एडजस्ट करो, सही, ओके। ऐसे हमारा ये डन है।